friends, I'm J.V. Gyan. Now, in this video, today we will learn a grammar topic, question words, right? Question words. Questions means, prashna, kisi se kuch poochna, jaise ki tum kaun ho, kahan ja rahi ho, tum kya kar rahi ho, tum kya kha rahi ho, tum kya read kar rahi ho, kaun baatein kar raha hai, kaun bahar gaya hai, right? This is the general questions we ask to our parents or our friends, other is, right? Hum kisi se bhi general questions poochte hain. Fine. Now you have to ask in English, right? Tum kaun ho? To who are you, right? Wo kya kar rahi hai? What she is doing, right? This is the general questions we ask in a routine, each and every daily life, right? So aaj hume ye learn karna hai ki kahan pe hume what use karna hai, कहाँ where use करना है और कहाँ पे who use करना है, right? You know who, what and where. But actually में particularly हमें कौन से sentence में क्या use करना है, that we learn today, right? The first one, if this is the WH questions, right? The first one है what. What means क्या होता है? क्या? हिंदी में. What means क्या? तुम क्या कर रहे हो? तुम्हारा नाम क्या है? Right? वो क्या कर रही है? Right? तो what means क्या? Right? Suppose कि तुम्हारा नाम क्या है? What is your name? What is your name? अगर हमें किसी से पूछना है कि तुम्हारा नाम क्या है, then what we use? What? तो हमें क्या use करना है? What? आपने बहुत times ये word तो सुना ही होगा, right? मतलब मुझे भी सुना होगा कभी बार बार बोलते हुए, फिर आपके घर में readings में, question answers में, EVS के question answers, English के question answers, philops में, बहुत जगह पे ये word तो आपने word सुना ही होगा. This is not new for you, right? Just you know it कि where actually you have to use. मतलब आपको पता होना चाहिए कि ये हमें क्या आता है, कहाँ use करना है. Fine, mostly तो everyone know, but फिर भी हम revise कर लेते. What means क्या? Right? Now next one, the second question is who. Who means kaun? Who means kaun? Who are you? Tum kaun ho? Right? Jaise ki hum kisi se poochte hain, hamare ghar guest aaye hain, to hum mama se poochte hain. Who are they? Ye kaun hai sab? To aapki mama kehte hain, matlab your uncle or aunt, phir your grandparents or elders, whatever. Right? फिर नेक्स्ट वन आ रहा है वेयर. वेयर मींस कहाँ. कहाँ जा रहे हो? वेयर आर यू गोइंग? फिर सपोज के मेरी बुक कहाँ है? वेयर इज माई बुक? पापा कहाँ है? वेयर इज फादर? फिर मेरी लनवेल कहाँ है? वेयर इज माई लनवेल? मम्मा वेयर इज योर फोन? राइट, हम ऐसे जनरल क्वेश्चंस पूछते हैं मम्मा से, पापा से, एल्डर से, मतलब अपने भाई बहन से, फ्रेंड से, राइट? सो अगर हमें कोई चीज के बारे में पूछना है कि वो कहाँ पे है, राइट, देन वी हैव टू यूज वेयर, राइट? देयर इज थ्री, व्हाट, हु एंड वेयर. इस चैप्टर में आपको थ्री WH क्वेश्चंस लर्न करने हैं. व्हाट मीन्स क्या, हु मीन्स कौन, वेयर मीन्स कहाँ. फाइंड दिस थ्री WH questions. Now उसके regarding हम some exercise आपको दी है. That is in your language page number 71. Okay, please take out everyone. Yes, in your language page number 71, chapter 8, questions words. Right? अब उसके regarding आपको कुछ questions भी पूछे हैं. See the first one questions क्या लिखा है. Who are you? I am a student. मैं एक student हूँ, right? आप कह सकते हो I am a student, I am a girl, I am a boy, whatever you can tell. What is your name? My name is Rahul. My name is Princy. My name is Ekta. Whatever, right? Next, where are you going? कहाँ जा रहे हो? I am going to school. अभी तो फिलहाल हम स्कूल नहीं जा रहे हैं. आई एम गोइंग टू मार्केट, आई एम गोइंग टू अन डांस क्लासेस, आई एम गोइंग टू अ ट्यूशन क्लासेस, आई एम गोइंग टू एट माय मामाज होम, माय अंकल्स होम, वेयर एवर,
राइट। इफ यू आर गोइंग टू एनीवेयर देन व्हाट यू हैव टू आस्क टू समवन, जैसे कि कोई जा रहा है देन व्हाट यू से, वेयर आर यू गोइंग, कहाँ जा रही हो मामा, वेयर आर यू गोइंग मामा, राइट। सो दैट्स वेयर वी हैव टू यूज दैट। नेक्स्ट वन, चूज द करेक्ट क्वेश्चंस व्हाट फॉर ईच ब्लैंक्स। नाउ ऑन दैट रिगार्डिंग सम फिल अप्स आल्सो देयर, देन यू हैव टू चूज व्हिच वन WH क्वेश्चंस इज कैन। फाइन, द फर्स्ट वन, जस्ट अ सेकंड, यस। Now, first one, dash is that girl. Suppose ki one of the girl is there in front of you, behind you or somewhere else. She is very far for you, right? वो आपसे दूर है. अब आपको पता नहीं है वो girl कौन है. Then you have to ask to your classmate, your colleagues. मतलब आप अपने friend से पूछ रहे हो, अपनी cousin से पूछ रहे हो, mama से पूछ रहे हो, किसी से भी पूछ रहे हो. आपको उस girl कौन है उसके बारे में जानना है. Then what you say? Who is that girl? वो girl कौन है? Right? आप ऐसे पूछो कि अगर आपको ऐसे पूछना है कि वो girl कौन है, then what you say? Who is that girl? वो girl कौन है? So answer आएगा first में who? First letter capital. So W क्या होगा? Capital. Who is that girl? Right? Second one. Dash is her name. अब हम उस गर्ल के बारे में ही पूछ रहे हैं, राइट। वो गर्ल कौन है, उसका नाम क्या है, वो क्या कर रही है, वो क्या खा रही है, एवरीथिंग हम उस गर्ल के बारे में ही। यहाँ पे यू कैन सी टू बॉयज आर देयर, दे आर टॉकिंग टू ईच अदर, दे आर आस्किंग टू ईच अदर अबाउट दैट गर्ल, राइट। वो उस गर्ल के बारे में कुछ बात कर रहे और उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है। तो फर्स्ट वन, हु इज दैट गर्ल, वो गर्ल कौन है। नेक्स्ट, डैश इज, फिर उसका नाम क्या होगा, व्हाट इज हर नेम, उसका नाम क्या है, क्या मतलब व्हाट, व्हाट इज हर नेम, उसका नाम क्या है। फिर आपको दिया है डैश इज शी डूइंग, व्हाट इज शी डूइंग, वो क्या कर रही है, व्हाट इज शी डूइंग, वो क्या कर रही है। फाइन, डैश इज शी ईटिंग, वो क्या खा रही है, राइट वो क्या खा रही है, फ्राइज खा रही है, पराठा खा रही है, दाल राइस खा रही है, कुछ भी। सो व्हाट इज शी ईटिंग, वो क्या खा रही है, राइट। नेक्स्ट, डैश इज योर बाइसिकल, वेयर इज योर बाइसिकल, आपको दिए व्हाट इज योर बाइसिकल, बाइसिकल क्या है, कि बाइसिकल कहाँ है, बाइसिकल कहाँ है, कहाँ मीन्स वेयर, वेर इज योर बाइसिकल। अब वो एक दूसरे से बातें कर रहे हैं कि तुम्हारी बाइसिकल कहाँ है, तो हम क्या कहेंगे, वेर इज योर बाइसिकल, वेर इज योर लंच बैग, वेर इज योर बैग, वेर इज योर मोबाइल फोन, वेर इज योर पेंसिल, लाइक दैट वी हैव टू आस्क, राइट। सो यहाँ पे आएगा वेर, वेर मीन्स कहाँ, ओके। नेक्स्ट वन, डैश आर यू रीडिंग, व्हाट आर यू रीडिंग, तुम क्या रीड कर रहे हो, राइट। मैं चैप्टर 5 द बिग कैरट रीड कर रहे हूँ, राइट। नेक्स्ट वन, डैश इज टॉकिंग इन द क्लास, क्लास में कौन बातें कर रहा है, हु इज टॉकिंग इन द क्लास, राइट। ऐसे क्वेश्चन आपने सुने होंगे अपनी क्लास में, मैम पूछती है अगर कोई बातें कर रहा है बट मैम को पता नहीं है कौन बातें कर रहा है, तो मैम क्या पूछती है, हु इज टॉकिंग इन द क्लास, क्लास में कौन बातें कर रहा है। देन समवन सेज, मैम राहुल इज टॉकिंग, राहुल बातें कर रहा है, राइट। आपके कोई भी कलीग्स बता देते हैं आपके क्लासमेट, फाइन। सो यहाँ पे आएगा हु, हु इज टॉकिंग इन द क्लास, राइट नाउ तो नोबडी इज टॉकिंग इन द क्लास बिकॉज ऑल आर एट होम, फाइन। नेक्स्ट वन, वेयर सॉरी वर यू यस्टरडे, कल कहाँ थे, तुम कल कहाँ थे, कहाँ मीन्स वेयर, वेयर वर यू यस्टरडे, तुम कल कहाँ थे, राइट। वेयर वर यू यस्टरडे, जैसे कि कोई बच्चा क्लास में एब्सेंट है, राइट, तो मैम उससे दूसरे दिन पूछते, वेयर वर यू यस्टरडे, तुम कल कहाँ थे, राइट। फाइन, चल। सो यहाँ पे 1 to 8 फिल अप्स आपको दी थी, दैट यू हैव टू फिल विद द WH क्वेश्चन वर्ड्स, राइट, व्हिच वन इज अ करेक्ट वन। नाउ सेम आपको क्वेश्चंस नीचे पूछे गए हैं,
Who are you? You don't have space to write. So either you can write down in your notebook or you can write it down here also. You have space, so you can write it down below. Okay, आप नीचे भी लिख सकते हो उसके आंसर as per your wish. Who are you? I am a boy. I am a girl. या तो I am a student. Three options you have. You can write anything. Fine. What is your name? You can write down your name. My name is. Don't write down just only for Rahul, Rita, Princy, Prince, Ekta, Mohit. No. Write down in a full answer. What is your name? My name is Ekta. My name is Rohit. My name is Princy. My name is Radhe. Whatever. Okay. Next one. What are you doing? आप क्या कर रहे हो? अगर आप लिखना चाहते हो कि I am writing, I am listening, I am watching the video, whatever जो आप कर रहे हो, you can write it down by your choice. Okay? Where are your parents? आपके parents कहाँ हैं? If I am asking you in the school कि where are your parents, then what you say? My parents are at home. My parents are at home. और अगर सपोज कि आपके ग्रैंड पेरेंट्स आप घर पे हो फाइन देन योर ग्रैंड पेरेंट्स या तो ग्रैंडपा इज आस्किंग यू वेयर आर योर पेरेंट्स तो सपोज कि आपके पापा मार्केट गए हैं तो आप क्या कहोगे कि मार्केट गए हैं माय फादर हैव गॉन टू द मार्केट राइट सो दिस आर द क्वेश्चंस दैट यू हैव टू यूज इन योर रूटीन लाइफ राइट WHK व्हाट वेयर एंड हु Now on the page number 72, look at these answers. Right, आपको एक box दिया है. In the box, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. 7 answers दिए. अब उसके questions कौन से होंगे तो उसके questions आपको नीचे दिए हैं. Find the right answer from each for each questions. Means की questions भी दिए हैं, answers भी दिए हैं. But you have to choose कि इस questions का answers कौन सा correct है, right? So page number 172, fine. Just a second. Yes. Now on the page number 72, right? Who is that girl? Same. एक लड़का पूछ रहा है दूसरे लड़के से. Who is that girl? वो girl कौन है? So उसका answer क्या आएगा? In her bag, she is Neha. Yes, who is that girl? She is Neha. अगर आपसे भी कोई पूछ रहा है किसी girl के बारे में, if you know, then you can tell. She is Neha, she is Princy, she is Radhika, whatever, right? So who is that girl? वो girl कौन है? So उसका answers क्या हुआ? आपको ऊपर box में answers already दिया है. Just you have to choose which one is the correct answer for the correct questions. So who is that girl? She is Neha, right? So write it down. She is Neha. Neha ka and capital hoga because that is a proper name. Wo particularly girl ka name hai. So and is capital, right? Aapka bhi name hai. Wo always uska first letter capital hi likha jata hai. कभी भी नेम का फर्स्ट लेटर कभी भी स्मॉल नहीं होता फिर वो चाहे फर्स्ट में हो फिर वो चाहे मिडल हो और एट द लास्ट फाइन ऑलवेज द नेम शुड बी राइट डाउन विद द कैपिटल फर्स्ट लेटर कैपिटल बी रिमेम्बर ओके सेकंड वन इज शी योर फ्रेंड क्या वो तुम्हारी फ्रेंड है यस शी इज माय फ्रेंड हाँ वो मेरी फ्रेंड है राइट सो उसका आंसर क्या होगा Yes, she's my friend. So write it down. Your answer is there in your box. Yes, she's my friend. Right? Yes, she is my friend. Full stop. Next one. How old is she? वो कितने साल की है? She is 6 years old. वो 6 years की है. Right? So she is 6 years old. Full stop. Where is she going? वो कहाँ जा रही है?
She is going to school. Oh, नेहा की स्कूल खुल गई। हमारी स्कूल कब खुलेगी? बहुत जल्द, राइट? अभी बहुत सारी स्कूल्स में 6 स्टैंडर्ड्स के बच्चे तो जाने ही लगे हैं। धीरे धीरे हम भी जाएंगे स्कूल, राइट? यू आर एक्साइटेड? आर यू एक्साइटेड और नॉट? मे बी येस, ऑल आर एक्साइटेड, फाइन। चलो, वेर इज शी गोइंग? वो कहाँ जा रही है? शी इज गोइंग टू स्कूल। She is going to school. What is her father? उसके पापा क्या है? Her father is an artist. उसके पापा तो आर्टिस्ट है, राइट? अगर आपसे कोई पूछते हैं कि what's your father? तो माई फादर इज अ बिजनेसमैन, माई फादर इज अ डॉक्टर, माई फादर इज अ डॉक्टर, माई फादर इज एन आर्टिस्ट, माई फादर इज अ टीचर, वॉट एवर यू कैन से, राइट? What is her father? तो her father, sorry, her father is an artist. उसके पापा क्या है? आर्टिस्ट है। What is her mother? उसकी मम्मा क्या है? उसकी मम्मा तो टीचर है। Her mother is a teacher. उसकी मम्मा क्या है? टीचर है। Now लास्ट वन, वेर आर हर बुक्स? उसकी बुक्स कहाँ है? बट ऑब्वियसली बुक्स तो हमारे बैग में ही होती है, तो उसकी बुक्स भी उसके बैग में होगी, तो इन हर बैग। वेर आर हर बुक्स? इन हर बैग्स, फाइन। इन हर बैग, आपको फर्स्ट लाइन में आंसर्स दिया है, इन हर बैग, फाइन। So, यहाँ पे पेज नंबर 72 भी कंप्लीट होता है, राइट? दिस चैप्टर इज ओनली इन लैंग्वेज, नॉट इन द ग्रामर एंड कंपोजिशंस, फाइन। सो कंप्लीट योर पेज नंबर 71 एंड 72 एंड आस्क योर पेरेंट्स दिस जनरल क्वेश्चंस विद यूजिंग वेयर, व्हाट एंड हु, राइट? इफ यू आस्क इन अ रूटीन वे, देन इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड वेयर यू हैव टू यूज व्हाट, वेयर एंड हु। तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे किससे क्वेश्चंस पूछना है, हु से पूछना है, व्हाट से पूछना है या वेयर से पूछना है। दिस इज द कॉमन सेंटेंस, कॉमन क्वेश्चन वर्ड्स दैट यू हर्ड सो मेनी टाइम्स इन द क्लास, इन द चैप्टर, इन द क्वेश्चन आंसर्स, एट योर होम, वेयर एवर। दिस इज द बेसिक क्वेश्चंस वर्ड, प्लीज यूज इन योर रूटीन डेज, फाइन। थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।